दोस्तों खांसी की बारे में हम बात कर रहे हैं, उसकी तीसरी रेमेडी बताता हूँ आपको। वो स्वयं पाक है दालचीनी। दोस्तों वैसे को खांसी के लिए कई सारी रेमेडी मैंने बताया है, बट उसमें से एक हम आज बात करेंगे, वो है दालचीनी। दालचीनी आपको कैसे लेनी है? जो दालचीनी साबुत आती है, अपने को इसमें पाउडर का यूज नहीं करना है। वैसे तो मैं हर बार बोलता हूँ कि दालचीनी साबुत जितना यूजफुल है उससे ज्यादा उसका पाउडर है, बट अपने को खांसी में क्या करना है, जो पूरी साबुत दालचीनी है उसका टुकड़ा लेना है और वो टुकड़ा मुंह में रखना है, बाद में उसको चूसना है, चबाना नहीं है। जिससे क्या होगा, आपको खांसी में तुरंत रिलीफ मिलेगी और काफी जल्दी खांसी से छुटकारा मिलेगा। थैंक यू।